दुनिया का वह कौन सा स्थान है जिसे हवाई जहाज़ों का कब्रिस्तान कहा जाता है? चलिए जानते हैं। अमेरिका में एक स्थान है जिसे हवाई जहाज़ों का कब्रिस्तान कहा जाता है। यह अमेरिका के एरिज़ोना का टक्सन रेगिस्तान बताया जाता है। बोनयार्ड के नाम से मशहूर इस जगह को विमानों की कब्रगाह के नाम से जाना जाता है। यहाँ बड़ी भारी संख्या में ऐसे विमान पड़े हैं जो खराब हो चुके हैं। बताते हैं कि इस पूरे क्षेत्र की देखभाल के लिए कई सारे कर्मचारी हैं जो यहाँ काम करते हैं। कहा जा सकता है कि यह हवाई जहाज डंपिंग एरिया है जहां क्षतिग्रस्त और पुराने विमानों को रखा जाता है। यह करीब 2600 एकड़ में फैला हुआ है।